नमस्कार दोस्तों, मैं रुन आप सब लोगों का स्वागत करता हूं मेरे इस YouTube चैनल द मेडिकल गुरु में। दोस्तों, अगर हड्डियों से कट की आवाज़ आती है, जोड़ों में दर्द है, सूजन है, ऐंठन है, कैल्शियम की कमी है, तो आज से ही इन चीज़ों का सेवन शुरू कर दीजिए जो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इससे आपकी काफ़ी सारी तकलीफ़ें दूर हो जाएंगी। दोस्तों, यदि आपकी उम्र बढ़ चुकी है और हड्डियों में दर्द रहता है या आपकी हड्डियों से बहुत ज़्यादा कट की आवाज़ आती है, तो इसका कारण यह है कि आपके हड्डियों के जोड़ों में लुब्रिकेंट की कमी हो चुकी है, यानी कि चिकनाई की कमी हो चुकी है। इसके लिए अगर इन दो चीज़ों का सेवन आप करते हैं तो आपके हड्डियों से कट की आवाज़ को और कैल्शियम की कमी को दूर करने में काफ़ी मदद मिलेगी और इससे आपकी हड्डियां बिल्कुल मजबूत भी बन जाएंगी। नंबर 1, इसके लिए आपको लेना है 1 चम्मच मेथी दाना। इसे रात को 1 कटोरी पानी में भिगोकर रख दीजिए। सुबह मेथी दाना फूल चुका होगा। अब आप इसे सुबह चबा कर खाएं और ऊपर से 1 गिलास गर्म पानी पी लीजिए। अगर आप चबाकर नहीं खा पा रहे हैं तो आप पानी से निकलकर भी इसे खा सकते हैं, लेकिन आपको इसे सुबह खाली पेट ही खाना होगा। इसका सेवन लगातार आप 1 महीने तक कीजिए। अगर आप इसका सेवन 1 महीने तक लगातार करते हैं तो आपके हड्डियों से उठने बैठने पर आने वाली कट की आवाज़ें धीरे धीरे बंद हो जाएंगी और आपकी हड्डियां मजबूत हो जाएंगी। नंबर 2, इसके अलावा आपको लेना है गुड़, भुने हुए चने और गर्म दूध। गुड़ में कैल्शियम फास्फोरस होता है जो आपकी हड्डियों को मजबूत करता है। चने में भरपूर मात्रा में कैल्शियम, आयरन, विटामिन, प्रोटीन और साथ ही हमें यह कब्ज से भी छुटकारा दिलाता है। अब आपको भुने हुए चने और गुड़ को अच्छे से चबा कर खाना है और ऊपर से 1 गिलास गर्म दूध पी लेना है। ऐसा अगर आप 1 महीने तक करते हैं तो इससे आपको अच्छी नींद भी आएगी और हड्डियाँ भी आपकी मजबूत हो जाएंगी। तो दोस्तों, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। और जो लोग नए हैं वो प्लीज़ बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हम जो भी वीडियो डालें वो आपको सबसे पहले मिल पाए। तो आज के लिए बस इतना ही। अगली बार फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।